कौन है? कौन है? मैं हूँ। मैं हूँ। कौन हूँ मैं? अरे सबसे बड़ा हीरो। एक छोटा मोटा ललैल चोंच बोलता था मैं हूँ सबसे स्ट्रॉन्ग। मैं ही पढ़ाकू, मैं ही स्मार्ट, बाकी सब पीछे मैं ही स्टार्ट। बगल में बतख गोल मटोल, क्वक क्वक करती दिल से धोल। कहती चल साथ हम टीम बनाएंगे। तोता बोला नहीं मैं अकेला चमक छल्लो। क्वक क्वक चींची दोस्ती की लाइन, सब मिल बांधेंगे सनशाइन। तोता बोले मैं, बतख बोले हम। क्वक क्वक चींची गाँव मिलके आज, किन्ने से होती है राज। मैं से हम, यही है दोस्ती का सुम। एक दिन पेड़ पे अटक गई पतंग, दुम दुम हिलता तोता हुआ तंग। अकेले हिलाऊंगा देख मेरा स्वैग, पर फिसल गया लटक गया। सेव मी यार। Oh no। नीचे से बतख क्वक क्वक शोर, दोस्त को बचाना मेरा मेजर काम कोर। बच्चों को बुलाया 1 2 3, सबने मिलके बना लिया टीम। क्वक क्वक चींची दोस्ती की लाइन, सब मिल बांधेंगे सनशाइन। तोता बोले हेल्प प्लीज प्लीज, सब बोले यस से चीज। क्वक क्वक चींची गाँव मिलके आज, किन्ने से होती है राज। मैं से हम, यही है दोस्ती का सुम। कौन है सबसे स्ट्रॉन्ग? जो करे सबका काम, कौन है सबसे कूल? जो हो दोस्तों